السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ فرینڈ کیا سن گے اور ٹھیک ہوں گے۔ ماشاء اللہ شکر اللہ کا طبیعت سے اور ٹھیک ہے۔ تو میرے شوہر کہہ رہے ہیں یونٹ اسٹور سودا لینے، تو آپ ہی نے ابھی کام کم کیا ہے۔ اب آپ ہی کہہ رہی ہے کیا بنانا ہے کھانا؟ دوست والے چاول بولی، بریانی بنانی چکن والی۔ تو ابھی یہ مجھے سودا لا کے دے گی، لا دو گے چلے بازار سے بسکٹ؟ ہاں بسکٹ۔ تو آپ کچھ کہنا؟ تو دادا صاحب گئے تھے، دادا صاحب سے آ گئے تھے، تو آج میں نے بلاگ شروع کیا ہے، چالو کیا ہے۔ تو یہ آپ کو پتا ہے گھر گھر صاف کیا، عید کی تیاری ہے، عید کا راشن وغیرہ منگایا، جو بھی منگانا تھوڑا بہت وہ منگایا۔ ان کے پاپا گئے ہیں اور عارف بھائی اسکول گئے ہیں پیپر دینے، وہ آ گئے نا۔ کیا السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور آگے سے بٹن کے اوپر رکھو ہے، اوپر یہ پیپر دینے گئے تو ساتھ میں اکیڈمی پڑھا دیتے ہیں۔ تو آپ ہی آپ کیوں کھڑی ہو؟ سلام کرو بیٹے، پاس کرو نا۔ کچھ کہنا چاہتے ہو؟ اس میں کچھ کہنا چاہتے ہو؟ السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائی، آپ لوگ کیسے؟ میری ویڈیو کو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو۔ اچھا پڑھ کے آپ پیپر دے دیا؟ اس کے پیپر چل رہے نا، 10 تاریخ کو پیپر ختم ہوئیں گے تو پھر گاؤں ہو جائیں گے۔ ان کا پاپا سودا لینے گئے، آپ نے کیا لینا ہے؟ تو آ گئے اور سامان لے کے آئیں گے۔ السلام علیکم بہنوں اور بھائیوں، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام فرینڈس میرے خیریت سے ہوں گے۔ تو گائز ابھی میں صبح صبح چلا گیا، دیکھ سکتے ہیں ٹائم بچ گیا ہے، صبح 10 بجے کا میں گیا ہوں۔ اور ابھی باری آئی ہے میری گھر کے، آ گئے ہوں راشن، عید کا چھوٹا موٹا سامان لے آیا۔ آپ کو پتا کام وغیرہ ہے نہیں، اور راشن لانا ضروری ہے، ابھی بچوں کی تیاری، کپڑوں کی بھی نہیں۔ تو ابھی آپ بنے رہیے، آپ کو دکھا دیں گے کیا کیا ملے گا۔ آپ کے علاوہ بھی ساتھ گئے تھے؟ اور گرمی بہت زیادہ شدید تھی، ابھی دیکھ سکتے ہیں سامان میں لے کے آ رہے ہوں، بنے رہیے، ابھی سامان نکالتے ہیں تو پھر آپ کو دکھائیں گے۔ دیکھ سکتے ہیں بہن بھائی، یہ سامان آیا ہے، وہ بڑی شکلی کا ایک ہے تاریخ ہے، یہ میگی لے کے آئے ہیں، یہ میرا بچہ، اور یہ بسکٹ لے کے آیا ہے، یہ شیمپو لے کر آیا ہے، یہ گرم مسالہ ہے نیچے، اور یہ 3 صابن ہیں، اور یہ سرف ہے 500 کی، یہ سرف آئی ہے 2 آدھا کلو کی، اور یہ 4-5 کا، یہ کیسی بچوں؟ کیسی بنی؟ اچھی بنی۔ اب یہ دوپہر کا آپ لوگ کھانا کھا لو، صحیح ہے، پھر شام میں کچھ بنائیں گے۔ آپ بھائی کیسی ہیں عبدالرحمان؟ اچھی ہے۔
अच्छी है फिर मन। तो ये खाना खा लेते हैं, ये रखा फुका फिर इनको सुला देते हैं, उसके बाद 3-4 बजे उठाएंगे तो फिर 6 बजे मदरसे जाएगा, तो खाना उससे पहले बना के खिला देंगे बने रहे होने से। तो वेलकम बैक हो गया गाइस, और खाना आज हम लोग बनाने लगे हैं चिकन बिरयानी, और आज जुमेरात भी है तो ख़त्म वगैरह भी दिलाना होता है, तो अभी वाइफ गई थी बाजार, और अभी 2 दिन हो गया घर में कम्पल्टी, रात में बारिश हुई थी, और ये देख सकते हैं चिकन लेके आ गई है, और बाकी जो मसाला वगैरह बता रही है बहुत महंगाई हुई, प्याज वगैरह लाइए, चावल वगैरह लाइए, रोटी आई है, बर्फ़ वगैरह ले गए, तो महंगाई बता रही बहुत है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे और खैरियत से होंगे, शुक्र अल्लाह का भी ठीक है और खैरियत से। आज इन्होंने फरमाइश कर दी थी बिरयानी की, तो मैं अभी लेकर आई हूँ गोश्त वगैरह लेकर आई हूँ, चावल लेकर आई हूँ, ये मसाला लेकर आई हूँ, ये जो सांस खुल गया ना सीढ़ियाँ बहुत ज़्यादा, तो चलते चलते सांस खुल गया, बर्फ़ तो डाल दी है, प्याज वगैरह रखे हैं, ईद कर उन्होंने मसाला ही महंगा कर दिया, तो मैं बनाती हूँ चावल तो आप लोगों को दिखाते हैं। बच्चे मेरे सो गए, ट्यूशन आज नहीं ट्यूशन ही गया, यानी कि पेपर हो रहे हैं साथ ही, वो ट्यूशन पढ़ा देते, उसके बाद दोपहर को मैं सुला देती हूँ, 3-4 बजे मैं फिर उठाती हूँ, और 6 बजे मदरसे जाता है इस पर, तो मैंने कहा चलो टाइम से खाना बना लेते, जुम्मे रात ख़त्म भी लाते हैं तो टाइम से खाना बना लेते हैं, बने रहे हमारे साथ, जब भी बनाते हैं सब लोगों को दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, अभी हम लोग सोए हुए थे, हारिस और अब्दुलरहमान अभी सो रहे हैं, हानिया उठ गई है और मैं भी लेटा हुआ था और नींद आ नहीं रही, तो उठ गया हूँ मैं। हानिया उठ गया बेटे, सलाम करो, अस्सलाम वालेकुम बोलो। चाय पी रही है अभी जी हानिया, तो अभी ये कह रही है कि मैं मीठा पानी पी रहा है, तो अभी बने रहिए आप लोग गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी, अगर पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करा करें। तो अभी बच्चे सोए हुए हैं तो मैं भी सोया हुआ था, और गर्मी अल्लाह का शुक्र है 2 दिन हो गए, कल बारिश हुई है तो गर्मी का रेट जो जो जोर है वो टूटा है, तो ठीक है गाइस बने रहिए आप। तक पहुँच गया अभी क्या निज़ाम खाने का, देख सकते हैं आप गोश्त वगैरह पी गए और ये मसाला पीस लिया, और चावल भी चुन गया, वो देख सकते हैं चार पे चावल पर हानिया उठ गई है, और अभी कितनी देर में खाना मिल जाएगा, बहुत बड़ी जबरदस्त लगी है। आधे घंटे में बन जाएंगे, देख सकते हैं हानिया उठ के आ गई और चावल यहाँ चुने में रखे हुए हमारे, देख सकते हानिया मसाला चावल चुन रही है, हानिया चावल चुन रही बेटे, हानिया काम कर रही है, इधर देखो क्या करो काम कर रहे हो, ये देख सकते हैं बच्ची हमारी माशाल्लाह चावल चुन रही है, और यहाँ इनकी वालदा खाना बनाने में लगी मसाला डालने के, बिरयानी मसाला, तो अभी बने रही है, जैसे जैसे होता है बनते हैं आपको दिखाते हैं, बने बड़े टेस्टी बनते बिरयानी। तो फाइनली देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर हमारा मरला आ गया था दम लगाने का, और वाइफ माशाल्लाह मसरूफ थी खाना पकाने, तो मैंने सोचा वीडियो बना लूँ, और यहाँ देख सकते हैं ज़रदा कलर डाल दिया है यहाँ पर, और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चावल बने हमारे, माशाल्लाह ज़रदा रंग डालने के बाद तले हुए प्याज की बारी आ गई थी, मेरी वाइफ ने पहले तल के रखे थे, ये ऊपर से प्याज तले हुए डाल दिए थे, प्याज तले हुए डालने के बाद गाइस एक चीज़ जो ज़रूरी होती है जिससे खुशबू भी आती है और जो अच्छा भी लगता है वो है पुदीना, तो गर्मियों का सीज़न है आपको पता है पुदीना वैसे भी अच्छा लगता है, और यहाँ माशाल्लाह हमारा दम लग के रेडी हो गया था और दम लगाने लगी थी वाइफ, तो ये पोना पकड़ लिया था उन्होंने, पोना रखने के बाद अब इस पर लगाना था पतीले का ढक्कन, और ये पतीले का ढक्कन लगा लिया था, और माशाल्लाह खाना बहुत ही ज़्यादा हमारा टेस्टी बना है। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो गाइस इसमें अपना प्यार दिखाया करें, और ये देख सकते हैं मेरी वाइफ ने पतीला कवर कर लिया, ऊपर रखेंगी तवा, तवा रखने के बाद गाइस इसको फुल तरीके से कवर कर लिया था, और इंतज़ार था दम पूरा होने का, तो माशाल्लाह यहाँ देख सकते हैं बच्चे आ गए थे, हानिया पता नहीं कुछ कह रही थी अपनी मम्मा को, कुछ काम वाम करने का बोल रही थी, और अब्दुलरहमान साथ आके खड़ा हो गया था, तो मैं खाना बनाने लगी थी, तो माशाल्लाह बच्चों ने ऐसा घर फराया ना, अभी मैंने सफाई करी है, धोया तो सुबह था, सफाई वगैरह करी है, बर्तन धोए ने, तो मैं देखती हूँ 5 बज गए खाना देना, जो मैं रात तक देखती हूँ मेरा जो है तो कह रहा मेरे सर में दर्द हो रही है, माशाल्लाह मेरे चावल तैयार हो गए ना बिरयानी, छिलके पकी है माशाल्लाह बिरयानी हमारी अब खा, और चावल ठीक है अब खाना हम बच्चों को देते हैं, और ख़त्म पहले ख़त्म का निकालते हैं, जुमे रात है ना ख़त्म दिलाना है, तो अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करो शेयर करो कमेंट करो, और आप लोगों के लिए तो हम बनाते हैं, और मिलते हैं एक नए दिन के साथ एक नए वीडियो।
वीडियो के साथ, तब तक अल्लाह हाफिज़, बाय, अल्लाह हाफिज़।